नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं गनपती धर्मा सर्मार्ग दैनिक रासिपल सोसे पर जानते हैं दैनिक बंच्यांग के बारे में 13 अक्टूबर 2023 सुक्रबार का दिन है आज के रासिफल की तो प्रिश्चिक रासिवालों आज का दिन वैसे अच्छा है आज आपके स्वास्त में सुधार होगा यात्रा बेकरा की योग हैं लेकिन जो लोग बैपारी भाई हैं बिक्री में तेजी आएगी पुरानी बातों को लेकर सोच वीचार ज्यादा ना करें और जोखिम भरे कारियों में आप आज रूची लेंगे हलां कि दो पहर से पहल में सफलता मिलेगी उत्ताब बढ़ेगा लॉट्री जुआ सट्टा वेगरा में आज मज जाईएगा और संभब हो तो जैसे की यात्रा का योग है पर आप उसको टाल दें तो उत्तब रहेगा आज प्रिस्रम के अनुसार सफलता भी आपको प्राफ्ट होती भी दिखेगी तो अपने जैसे कि लब पार्टनर्शिप में है तो पार्टनर पर भरोसा रखें उनका साथ मिलेगा और दूसरे लोग आपके रिष्टों में प्रिसानी खड़ा कर सकते हैं तो दूसरों के बातों में ना आए तो ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए करियर में स्वास्ते जूड़ी हल्की फुलकी समझ से आहलां कि थोड़ी थकान देर साम हो सकती क्योंकि कारियों के अधिक्ता भी आपके लिए है जो भी त्यारति हैं पढ़ाई लिखाई को लेकर को लेकर खासकर मन में असमंजस रहेगा हलांकि पढ़ाई को लेकर जो भी चिंताए तो उत्तम है और किसी नए कारी की या कुछ नए कोर्स में डाकर नहीं चाहते हैं तो अच्छा है वैसे बैपारी भाई किसी के बहकावे में मत आई दिवास वपने में मत पढ़िये और समय का इस्तेमाल जतना करेंगे उतना ही बढ़िया है किसी भी कारियों को सही रंग से करने के अवसर के रूप में और आज अपने लक्ष पर फोकस जरूर बनाए रखें चाहें आप बजूर्ग हैं महिला हैं पुरू से कोई भी आपको कि प्रयास करते रहना है तो आज के दिन जैसे सामने कई अवसर भी आएंगे हालांकि आज अकस्मिक धनलाब के योग आपके लिए बने बहें तयार रहें आपका सुब रंग बुलाबी भागी साथ निवाएगा बहत्तर परतिसाद और भाग्यांग चार है तो भागी के भरो बढ़ें जो भागी हैं धनानी से बशना होगा कोई भी कारे में सो समझकर हाट डालिएगा और मन की सांती सुकून मिलेगा कुछ अच्छे लोगों की अच्छी बातों से प्रेम जीवन हलांकि खुबसूरत मोड लेता हुआ नजर आएगा और अच्छा फील होगा लेकिन बड़े बैपारिक लेन देन है थोड़ा सभाबनाव में कंट्रोल रखेंगे तो उत्तम है बेवजह का जो गयर जवरोड़ी कार है उन चीजों से दूर रहिए और जीवन साती के साथ देर साम बहुत कुछूरत है कहने का तात पर एक सांदार साम जीवन साती के साथ करने बाद हम फिर मिलेंगे